दोस्तों आपने सुना होगा कि एरोप्लेन बिल्कुल पैक होती है, उसमें थोड़ी सी भी जगह नहीं रहती है ताकि हवा अंदर जा सके। दरअसल ऐसा नहीं है, विमान की खिड़कियों में एक छोटा सा छेद होता है। जी दोस्तों, तो आइए हम फैक्ट बात से आपको रूबरू कराते हैं। इससे पहले हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, विमान की खिड़कियों में एक छोटा सा छेद होता है जो खिड़कियों के बीच दबाव को कंट्रोल करता है और कोहरे से दूर रखता है। शायद आप ये भी जानते नहीं होंगे कि अब तक 80% हवाई दुर्घटनाएं टेक ऑफ के 3 मिनट के भीतर या लैंडिंग के अंतिम 8 मिनट के भीतर हुई है। सबसे बड़ा विमान हादसा 1977 में उड़ान भरने के दौरान हुआ था, जिसमें करीब 500 लोगों की मौत हुई थी।